हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आयशा किचन। तो आज हम बना रहे हैं एक ज़बरदस्त सी चिकन बिरयानी। तो चलिए देख लेते हैं हमें इस बिरयानी के लिए क्या क्या चाहिए। हमें चाहिए है 3 मीडियम चॉप्ड अनियन। ये हमारा 1 kg चिकन है। ये हमारा घी है 3 टेबल स्पून। 3 बड़ी इलायची, 3-4 छोटी इलायची और 3-4 लौंग है। ये 2-3 तेज़पत्ता है। ये बिरयानी मसाला है। ये 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर है। ये दही है 1/4 कप। ये हमारा राइस है और ये हमारे 3 से 4 तेज़पत्ते, 5-6 हरी मिर्च, छोटी इलायची 4-5 लौंग और नमक 1 टीस्पून। तो सबसे पहले हम अपने 2 कप राइस में वाटर डालेंगे। हमने एक बिरयानी के भगोने में पानी और उसमें सारा तेज़पत्ता और इलायची और मिर्च डाल दी है। अब हम एक दूसरे भगोने में घी डालेंगे और अपने प्याज को लाल करेंगे। हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, हमें अपने प्याज को गुलाबी रखना है। अब हम तेज़पत्ता और सारे खड़े मसाले, इलायची, लौंग और बड़ी इलायची डाल देंगे। अब हम 5 से 6 मिनट तक इसको अच्छे से चलाएंगे। हमारी प्याज अच्छे से गुलाबी रंग हो गई, हल्की सी ब्राउन हुई है। हमें ऐसे ही रखना है, इसको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। हम अपना चिकन डाल देंगे। अब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर और बिरयानी मसाला पाउडर डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। अब हमारा पानी बॉईल हो चुका है। अब हम अपना चावल डाल देंगे। इसे कवर कर देंगे। चलिए बिरयानी मसाला भी देख लेते हैं। 5 से 6 मिनट मैंने इसे अच्छे से फ्राई किया है मसाला डाल के। और अब हम इसमें दही ऐड करेंगे और अच्छे से भून लेंगे 5-6 मिनट और। इसे 10 मिनट तक भूनना है, जब तक हमारा ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है। अब हम इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे। अब इसमें हम 2 टेबलस्पून वाटर ऐड करेंगे और कवर करके 10 मिनट तक कुक करेंगे। चलिए हमारा राइस हो गए हैं, इसे चेक कर लेते हैं, इसे ड्रेन कर लेते हैं। एकदम परफेक्ट है। चलिए अब हम ये सेम मसाला, मैंने इसको चिकन निकाल लिया था, इसी सेम भगोने में हम अपनी बिरयानी को लेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम अपने राइस की एक लेयर डालेंगे। मैंने भगोना इसलिए चेंज नहीं किया क्योंकि इसकी स्मेल ऑलरेडी चिकन की बिरयानी का मसाला बनाया था और बहुत अच्छी फ्रेगनेंट, इसीलिए मैंने चेंज नहीं किया। और अब हम एक लेयर चिकन की डालेंगे मसाले की।
हम दूसरी लेयर डालेंगे राइस की। फिर चिकन की लेयर करेंगे और हमारी आखिरी राइस की लेयर। अब हम नीचे एक तवा लगा लेंगे, इससे हमारे राइस जलेंगे नहीं। और अब हम इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। और देसी घी डालेंगे 3 चम्मच। केवड़ा वाटर ऑप्शनल है और इससे बहुत अच्छी फ्रेगनेंस आती है हमारी बिरयानी में, ज़बरदस्त खुशबू के लिए। और हम अच्छे से फॉइल को कवर करेंगे ताकि हमारी बिरयानी का अरोमा ना निकले। 15 मिनट्स के लिए लो फ्लेम में। 15 मिनट्स हो गए, चलिए अपनी बिरयानी चेक करते हैं। और आप लोग देख सकते हैं हमारी बिरयानी कितनी ज़बरदस्त बनी है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए। चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। बिरयानी को मैंने रायते के साथ सर्व किया है। इस बिरयानी को ज़रूर ट्राई करिए और ये बहुत ही ज़बरदस्त बनती है और बहुत टेस्टी होती है। और आपको सारे फ्रेंड्स को, फैमिली को ज़रूर ये पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए। बाय।